सो गाइस, ये है MXPDU पावर डिस्ट्रीब्यूशन यूनिट जो कि USB पोर्ट के साथ आता है। इसमें हमारे पास दो टाइप के सॉकेट्स अवेलेबल है। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये है यूनिवर्सल सॉकेट्स 6 एम्पियर और ये सब है यूनिवर्सल सॉकेट्स 16 एम्पियर। सो गाइज, इस पीडीयू में आप देख सकते हो हेवी ड्यूटी 3 पिन मेंस कॉर्ड दिया गया है। बिल्ट इन फ्यूज इसमें दिया है, आप देख सकते हो। एलईडी इंडिकेटर दिए गए हैं जो कि आपके वायर कनेक्शन को ऑटो डिटेक्ट करते हैं। ऑन ऑफ स्विच इसमें दिया है, आप देख सकते हो। नॉइस फिल्टर सच प्रोटेक्टर इसमें दिया गया है और यूनिवर्सल सॉकेट्स इसमें दिए हैं। इसमें दो यूएसबी पोर्ट दिए गए हैं और एलईडी इंडिकेटर भी दिया है, आप देख सकते हो। हमारे पास और दो मॉडल अवेलेबल है, यहाँ पे आप देख सकते हो, जिसमें खाली यूएसबी पोर्ट दिए गए हैं। पूरे पीडीओ में खाली यूएसबी पोर्ट दिए हैं। तो अगर आपको कोई भी अपना यूएसबी डिवाइस चार्जिंग करना है तो ये बेस्ट है। और आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस, ब्रैकेट दिया गया है दोनों साइड पे, आप देख सकते हो। को वॉल माउंट करना है या फिर रैक माउंट करना है तो उसके लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो। सो गाइस, ये है MXPDU विद USB पोर्ट। सो गाइस, चलिए इसे कनेक्ट कर लेते हैं। इसको ऑन कर लेते हैं। आप देख सकते हो ग्रीन इंडिकेटर ऑन है, मतलब ये परफेक्ट है। यूएसबी पोर्ट आप देख सकते हो, एलईडी इंडिकेटर ऑन है। तो चलिए पीए एम्पलीफायर इसमें कनेक्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हो गैस, फ़ोन कनेक्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हो चार्जिंग स्टार्ट हो गई है।